सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो पाए। हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद शाहिद एंड अस्सलाम वालेकुम। पैरट यानी तोता। तोता एग्जाम्पल, माई पैरट इज़ अ मिमिक माई वॉइस। मेरा तोता मेरी आवाज़ की नकल करता है। मेरा तोता मेरी आवाज़ की नकल करता है। माई पैरट फ्लू। मेरा तोता उड़ गया। मेरा तोता उड़ गया। आर यू ऑल्सो हैव ए पैरट? क्या आपके पास भी तोता है? क्या आपके पास भी तोता है? He has many parrots. उसके पास कई तोते हैं। उसके पास तोते बहुत हैं। Every day I feed green chili to my parrot. रोज़ मैं अपने तोते को हरी मिर्ची खिलाता हूँ। हर रोज़ मैं अपने तोते को हरी मिर्च खिलाता हूँ। Does your parrot bite? क्या तुम्हारा तोता काटता है? क्या आपका तोता काटता है? तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का इंग्लिश वर्ड आपको पसंद आया होगा। इंशाअल्लाह इसी तरीके से हर बार एक न्यू इंग्लिश वर्ड सीखते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सी यू टुमारो।